एक दिन बंदर को टीसी की नौकरी लग गई और वो अपना काम ईमानदारी से करते हुए लोगों के टिकट काटकर उसने बहुत पैसे कमाए। उसके पास बहुत सारा पैसा आ गया और वो खुद की ट्रेन खरीदकर खुद ट्रेन चलने लगा। उसको जंगल में बहुत सुंदर लड़की मिल गई। वो उसको पसंद करने लगा, फिर दोनों ने शादी कर ली और दोनों खुशी से नाचने लगे।